तो हेलो गाइस, ये है आगारो का वैक्यूम क्लीनर। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं इसको पूरा खोल कर आपको पूरा रिव्यू देने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक देखते रहे। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये 1 ईयर्स वारंटी हैंड होल्ड वैक्यूम क्लीनर। ठीक है, तो ये अच्छा खासा वैक्यूम क्लीनर जो गन वाला आता है ना दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, वो बिल्कुल ही बकवास है। तो सबसे पहले इसको ओपन करते ही आपको यहाँ पे चीज़ मिलेगी जो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। यहाँ पे कुछ डिस्क्लेमर दिया गया है कस्टमर के लिए, जैसे कि यहाँ पे आफ्टर एवरी यूज़ ऑफ 15 मिनट्स प्लीज़ गिव टेस्ट, ऐसा कुछ, मतलब 15 मिनट। ये इसमें ऐसा कुछ लिखा गया है कि 15 मिनट आप इसको यूज़ करने के बाद, उसके बाद थोड़ा ठंडा हो जाए फिर यूज़ करें। इसमें क्या होता है कि ज़्यादा दिन चलेगा। ठीक है, वैसे इसका 1 साल की वारंटी है, ख़राब होने दो, आपको सर्विस सेंटर दौड़ना पड़ेगा। तो साथ में आता है ये एक पाइप, इस वाले पार्ट को वैक्यूम क्लीनर में डालना है और इसमें आप क्लीन कर सकते हो। मैं आपको क्लीन करके दिखाऊंगा। साथ में एक ये आता है, पता नहीं ये क्या है, कहाँ लगाना है, तो मैं आपको अभी दिखाऊंगा कैसे क्या कहाँ लगाता है। तो ये रहा वैक्यूम क्लीनर। कितना रुपया लिया, मैं आपको ये जो बिल है ये मैं आपको आखिर में दिखाऊँगा। और साथ में एक ये वाला आता है। तो अभी बक्सा को नीचे फेंकते हैं। बक्सा के अंदर एक ऐसा एक खुली किताब था जिसे आप आराम से पढ़ सकते हो, इसके बारे में है जो गाइडेंस दिया गया है। और ये रहा वैक्यूम क्लीनर, जैसे कि आप देख सकते हो, ये काफ़ी बड़ा नहीं है, मतलब आप समझ सकते हो इसका कितना बड़ा होगा। एक हाथ, मतलब एक हाथ, ठीक है, एक हाथ लंबा है, इसका लंबाई है। और इसका जो वायर है ये तो मैं आपको बताता हूँ, तकरीबन 4 से 5 मीटर दिया गया है। 4 मीटर, मुझे लगता है कि 4 मीटर इसमें वायर दिया गया है। ये इसमें मैं आपको एक बात बता दूँ, इसमें कोई बैटरी वैटरी नहीं है, डायरेक्ट आपको करंट में लगाना है और इसको यूज़ करना है। यहाँ से सब कचरा वचरा जाएगा अंदर, और इसको जो कचरा निकालने के लिए इसको आप यहाँ पे देखिए, इसको दबाइएगा, इसको दबाने से ये वाला खुल जाएगा। और ये रहा इसका पार्ट, ये 2 पार्ट में भाग होकर देखिए, जब भी 2 पार्ट में भाग होते हैं कितना छोटा हो जाता है। एकदम ग्रिप वाला हैंड है इसमें। ठीक है, तो आप इसको निकाल लीजिएगा और इसके अंदर जितना गंद सब आएगा आप इसको बाहर फेंक सकते हो। और ये रहा फिल्टर, ताकि इस फिल्टर को इसलिए दिया गया ताकि ये जो जितना भी कचरा है वो मशीन के अंदर ना जाए। अगर मशीन के अंदर चला जाएगा तो ख़राब हो जाएगा। चलिए मैं आपको टेस्ट करके बताता हूँ। इसको लगाने के लिए भी सिंपल ट्रिक्स इसमें दिया गया है। ये रहा, और इसमें बटन दिया गया, जो बटन है इसमें ऑन ऑफ। ठीक है, तो अभी साफ करके आपको बताते हैं। तो ये रहा, हमारा मशीन गन तैयार हो चुका है। तो अब मैं इसको ऑन करता हूँ। अरे बाबा, ये आवाज़ देखिए, आवाज़ ये देखिए, मैं आपको एकदम पास से दिखाता हूँ किस तरह से ये मैंने। अभी यहाँ पे और मुझे कुछ गंदा जगह मिला, तो यहाँ इसमें भी एक बार करके देखते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि यहाँ पे एक बच्चों का खिलौना था, उसको ये अंदर खींचने की कोशिश कर रहा है। तो मैंने सामने वाला जो छोटा सा एक पार्ट था उसको मैंने निकाल दिया। तो दोस्तों, आप देख रहे हो कि इसके अंदर कितना जो धूल है, धूल मिट्टी, वो अंदर जम चुका है। एक बार मैं आपको खोल कर दिखा देता हूँ कितना क्या है। ये रहा, ये मशीन तो कुछ नहीं है। अभी इसका फिल्टर निकालते। अरे बाप रे दोस्तों, अगर आप खरीदना चाहते हो, वैक्यूम क्लीनर खरीदने की सोच रहे हो, तो आप ये वाला खरीद सकते हो। ये बहुत ही बेहतरीन है। वो जो गन वन वाला जो होता है वो बिल्कुल बकवास है। ठीक है, जो कुछ दिन ऐड चल रहा था वो सब एकदम बकवास है। ये देखिए, बस मैंने 1 मिनट चला, 1 मिनट में कितना गंदा, देखिए कितना मैल निकाला। अभी एक बार इसको एक बार टेस्ट करके देखते हैं। ठीक है, फिर आपको बताते हैं कैसे क्या होता है।
तो इसको यूज़ करने के लिए जो पाइप वाला है, इसको यूज़ करने के लिए सिंपली इसमें आप इसको डाल दो। ये बेसिकली वो जो कंप्यूटर का कीबोर्ड वगैरह होता है उसको साफ़ करने के लिए। चलिए मैं आपको पहले कंप्यूटर का कीबोर्ड साफ़ करके दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको घर का कोना कोना साफ़ करके दिखाऊंगा। ये देखिए, ये झाड़ू मारता हुआ सफाई करेगा। एक आदमी कैमरा पकड़ा हुआ था लेकिन वो भाग गया। अभी मैं अकेला कर रहा हूँ, एक हाथ में कैमरा पकड़ा हुआ है और एक हाथ में, इसलिए दिक्कत हो रहा है। तो मैं इसी जो धूल मिट्टी है इसको एक बार निकाल के दिखा देता हूँ। ये देखिए, देखा आपने कितना जल्दी से साफ किया, एकदम तुरंत ये सफाई हो चुका है। तो जितना धूल मिट्टी है सब इसके अंदर जमा हो चुका है। अब इसको फेंकना है। अभी मैं एक बार इसको ये जो इस चीज़ का बिल आपको दिखा देता हूँ। और इस बिल में आप देख सकते हो, यहाँ पे ये बिल में तो कुछ दिख ही नहीं रहा, कैसा बिल दे दिया यार। लेकिन मैं आपको बता दूँ, ये मेरे से लिया गया है। आप अमेजोन के स्क्रीनशॉट देख लीजिए, 1119 रुपये मेरे से लिया गया है। अगर आप ख़रीदना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दे दिया, आप वहाँ पर जाकर परचेस कर सकते हो। लेकिन मैं आपको इतना गारंटी देता हूँ, इसमें कोई बैटरी वैटरी तो है नहीं, डायरेक्ट करंट में अगर आप घर में यूज़ करना चाहते हो तो ये बहुत ही बेहतरीन सामान है, आप आराम से खरीद सकते हो। लेकिन ये डायरेक्ट इलेक्ट्रिक में डाल के आपको यूज़ करना होगा। और कार वार के लिए अलग गन आता है, वो गन आप ले लीजिएगा। लेकिन अगर घर का साफ़ सफाई चाहते हो तो इससे बेहतर सामान आपको सस्ते दामों में, कम दामों में आपको दूसरा नहीं मिलने वाला। मतलब अगर आप खरीदते तो 5,000 10,000 वो तो बेहतर सफाई करेगा, लेकिन कम दाम में अगर वो कंपनी की तरफ से आया हुआ ये जो सामान है ये काफ़ी अच्छा सफाई करता है। और मैं आपको बताऊं कि इससे बेहतर कम दाम में आपको दूसरा सामान नहीं मिलेगा। देखिए मेरा कीबोर्ड एकदम चकचकी बना दिया। ये वाला कीबोर्ड देखिए कितना गंदा हुआ पड़ा था, लेकिन ये इतना। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर सामान खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप खरीद सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।